ड्रग्स फॉर कफ। ये क्लासिफिकेशन 4 क्लासेस में डिवाइड किया गया है। उसमें पहली क्लास है फेरेंजियल डमलसेंट्स, सेकेंड क्लास है एक्सपेक्टोरेंट्स म्यूकोकाइनेटिक्स, थर्ड क्लास है एंटीटसिव कफ सेंटर सप्रेसेंट एंड फोर्थ क्लास है एडजुवेंट एंटीटसिव। इसमें पहली क्लास में आपकी जो फेरेंजियल डमलसेंट है उसमें आपकी ड्रग्स है लोजेंजेज, कफ ड्रॉप्स, लिंकटेसिज कंटेनिंग सिरप, ग्लिसरीन एंड लिकोराइस। सेकेंड क्लास है एक्सपेक्टोरेंट्स also known as mucokinetics, divided in 2 subclass, bronchial secretion enhancers and mucolytics. Bronchial secretion enhancers are sodium or potassium citrate, potassium iodide, guaifenesin means glyceryl glycolate, balsam of tolu, Vasaka and ammonium chloride. Second, mucolytics, bromhexin, ambroxol, carbocystin and acetylcysteine. Third class है एंटीटसिव कफ सेंटर सप्रेसेंट, divided in 3 subclass, opiates, codeine, fulcodine and ethyl morphine. Second class non-opiates, noscafin, dextromethorphan, clofidinol. Third class antihistamines, chlorpheniramine, diphenhydramine and promethazine. Now fourth subclass peripheral acting प्रीनॉक्साडाइजिन ये आपका नई क्लास एक आपकी ज्वाइन हुई है इसमें एंटीटसिव में। एंड फोर्थ क्लास एडजुवेंट एंटीटसिव ब्रोंकोडाइलेटर्स साल्बुटामोल टर्बुटालिन। आप इसको याद करिए, रिवाइज करिए, जितना हो सके उतना जल्दी रिवाइज करिए। और मैं आपको बार बार कहता हूं कि पहले आप क्लास याद करिए, फिर सब क्लास याद करिए, फिर उसके आप ड्रग्स याद करिए और जितना हो सके उतना बार बार उसको रिवाइज करिए। थैंक यू। ड्रग्स फॉर ब्रोंकियल अस्थमा, ब्रोंकोडाइलेटर्स फर्स्ट क्लास, सेकेंड क्लास ल्यूकोट्राइन्स एंटागोनिस्ट, थर्ड क्लास मास्ट सेल स्टेबलाइजर, फोर्थ क्लास कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स and fifth class anti-IgE antibody. First class bronchodilators also divided in 3 subclasses. First subclass beta 2 sympathomimetics means इसमें आपकी ड्रग्स आती है साल्बुटामोल, टर्बुटालिन, बॉम्बिट्रोल, साल्मेट्रोल, फॉर्मिट्रोल एंड एफेड्रिन. Second subclass methyl xanthines, थियोफाइलिन, अमाइनोफाइलिन, कोडिन थियोफाइलिन, हाइड्रोक्सी इथाइल थियोफाइलिन, इथेनोलेट ऑफ पाइपराजिन एंड डॉक्सोफाइलिन। ये आपका मिथाइल जेंथिन्स है। नेक्स्ट एंटीकोलिनर्जिक सब क्लास इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड एंड टायोट्रोपियम ब्रोमाइड। सेकेंड क्लास ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट मोंटेलुकास्ट एंड जेफिरलुकास्ट। फोर्थ मास्ट सेल स्टेबलाइजर सोडियम क्रोमोग्लाइकेट and ketotifen. Fourth class corticosteroids divided in 2 classes, systemic and inhalational. Systemic में आते हैं आपके हाइड्रोकॉर्टिसोन, प्रेडनिसोलोन एंड अदर्स, एंड इनहेलेशनल में आते हैं बेक्लोमिथासोन, डाइप्रोपियोनेट, बुडासोनाइड, फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट, फ्लूनिसोलाइड एंड साइक्लोसोनाइड। लास्ट क्लास एंटी-IgE एंटीबॉडी ओमालिजुमाब। आप इनको याद करिए और जितना हो सके उतना रिवाइज करिए और मेरे चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करिए, जितना हो सके उतना आप रिवाइज करिए। ओके, थैंक यू।